भावनगर परा वर्कशॉप खाते वेस्टर्न रेलवे मजदूर संघ द्वारा नवी पेंशन योजना नो विरोध करी जूनी पेंशन योजना शुरू करने की मांग साथ धरना कार्यक्रम योजी विरोध प्रदर्शन कर शैलेन्द्र कुमार श्रीवास्तव मंडल मंत्री भावनगर मंडल वेस्टर्न रेलवे एम्प्लाइज यूनियन और वर्किंग कमिटी मेंबर ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन आज ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन के तत्वाधान में जो पेंशन पुरानी पेंशन के लिए संयुक्त संघर्ष समिति का निर्माण हुआ था उसके तहत वेस्टर्न रेलवे एम्प्लाईज यूनियन भावनगर मंडल पुरानी पेंशन को बहाल करने के लिए पूरे देश भर में केंद्र सरकार के कर्मचारी रेल कर्मचारी और राज्य सरकार के कर्मचारी संघर्ष करने का काम कर रहे हैं उसी क्रम में भावनगर मंडल के मंडल कार्यालय के ऊपर चार दिवसीय सांकेतिक भूख हड़ताल जो सुबह साढ़े नौ से लेकर के शाम को साढ़े सत्रह बजे तक चलेगा हम करने जा रहे हैं और यह हमारी सरकार से डिमांड है कि देश की सामाजिक परिस्थिति को देखते हुए अब पुरानी पेंशन को बहाल कर देना चाहिए आप बहुत की, बहुत। आपकी मांग अगर मंजूर नहीं हुई तो आप क्या करेंगे आगे आगे जो भी हमारा संयुक्त पेंशन संघर्ष बहाली के लिए जो समिति बनी है उनका जो भी निर्णय आएगा अगर इस क्रमिक भूख हड़ताल के बाद भी अगर सरकार हमारी मांग को तो नहीं मानती है जो कि एक रेल कर्मचारी की ही मांग नहीं है यह राष्ट्र की मांग है देश की जनता की मांग है देश के हर एक कर्मचारी की मांग है कि पुरानी पेंशन बहाल होनी चाहिए तो इससे भी जो भी हमारा कड़ा कदम और निर्णय अगर हड़ताल का भी निर्णय लेना पड़े तो रेल में हड़ताल होगी राज्य सरकार में भी हड़ताल होने का हम काम करेंगे રાપર તાલુકા શહેર અને ગામની તમામ જાહેર જનતાને જણાવવાનું કે રાપર શહેરની મધ્યે મોહનકુંજ એપાર્ટમેન્ટ સલારી નાકા પાસે સંજીવની હોસ્પિટલ ખાતે જનરલ હાડકાની સારવાર અને ચામડીના રોગોની સારવાર કરવામાં આવે છે સેવા આપતા ડોક્ટર પ્રવીણભાઈ રાંગી ડોક્ટર સાગર સોલંકી અને ચામડી રોગના સ્પેશિયાલિસ્ટ ડોક્ટર વિકેશભાઈ ઠક્કર આવશે ચામડી રોગના ડોક્ટર પ્રવીણ એ ત્રીજા રવિવારે સેવા આપશે